हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हम उम्मीद करते हैं आप लोग जहाँ भी होंगे, जैसे भी होंगे, अच्छे से रहते होंगे। तो आप लोग को पता चल ही गया होगा कि आज हम किस विषय पर बात करने वाले हैं। तो आज हम आप लोग को बताएंगे कि एलईडी बल्ब को रिपेयरिंग कैसे किया जाता है। जो एलईडी 9 वाट का बल्ब आता है उसको रिपेयरिंग कैसे किया जाता है। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन घंटी के निशान को ज़रूर दबा दीजिए, ताकि मैं जब भी न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके सबसे पहले। तो चलिए आज हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपको एलईडी बल्ब ठीक करने के लिए आपको एक चिमटा लेना पड़ेगा। वो इस प्रकार का है, देखिए इस तरह का चिमटा एक, और उसके बाद आपको एक टेप लेना पड़ेगा। टेप जो 5 रुपया का मिलेगा मार्केट में। और उसके बाद एक टेस्टर लेना पड़ेगा। टेस्टर 10 रुपया वाला या 15 रुपया या 20 रुपया वाला। और उसके बाद आपको एक सर्फ लेना पड़ेगा। ये 15 रुपया का था, 10 रुपया 15 रुपया का ये। और उसके बाद आपको एक शोल्डर तार लेना पड़ेगा, रंगा 10 रुपया वाला। और उसके बाद आपको एक शोल्डर लेना होगा, ये पतला वाला ये। और एक होल्डर, और एक होल्डर लेना पड़ा। और इस होल्डर में देख तार लगा हुआ है, और ये तार ये तार ये वाला ये बोर्ड में जुड़ा हुआ है, देखिए इस तरह। आप देख लिए इसमें लाइन बिजली दिया हुआ है। अब देखिए हम एक 9 वाट का बल्ब लेते हैं, जिसको अभी हम आपके सामने में रिपेयरिंग करके दिखाएंगे। तो देखिए ये बल्ब लिए हैं 9 वाट का, जो अभी ख़राब है, और इसको हम ठीक करेंगे कैसे। तो चलो अभी देख आपको यह बल्ब लगा करके होल्डर में दिखा देते हैं कि जलता है कि नहीं। देखिए ये कितना रोशनी दे रहा है अभी। ये देखिए तो ऑटोमेटिक ये जलता है। ये बल्ब खराब है, तो उसको हम कैसे रिपेयरिंग करेंगे। तो देखिए अब हम इसको रिपेयरिंग करते। तो सबसे पहले आपको इसको इस तरह से पकड़ना है। देखिए कैसे हम पकड़ते हैं, इसको पकड़ना है, उसको इस तरह से खोल लेना। देखिए ये खुल गया। इस ढक्कन को अब हम साइड में रख देंगे। उसके बाद देखिए फिर हम लगा करके इसमें दिखा देते हैं कि ये जलता है कि नहीं। देखिए ये खराब है, ये नहीं जल रहा है। तो इसको हम कैसे रिपेयरिंग करें। तो आपको क्या करना है, तो होल्डर में बल्ब को लगाना है अच्छा से।
ये घुस गया तो आपको क्या करना है, एक चिमटा लेना है ये वाला, और इसके ऊपर में आपको टेप लगा देना है, टेप। और इसको क्या ना, सब बल्ब को के सामने चिमटा से इस तरह से चेक करना है। देखिए कैसे इसको चेक करते हैं। ये देखिए ये बल्ब फ्यूज है, किस तरह से ये बल्ब रोशनी दे रहा है, देखिए आपके सामने में तो पकड़ा गया, ये बल्ब पूरा हुआ फ्यूज है। देखिए तो आपको क्या करना है, अब इस होल्डर से बल्ब को निकाल लेना है। तो बल्ब को यहाँ पे रखिएगा, फिर होल्डर को साइड में। अब क्या करना है, आप अपने पेचकस से जो बल्ब उड़ा हुआ है उसको ऐसे पकड़ के तोड़ देना है। देखिए ऐसे तोड़ना है। देखिए इस तरह से कैसे इसको तोड़ दिया। इसको तोड़ दिया। अब इसको क्या करना है, इस शोल्डर देख रहे हैं, ये शोल्डर को हीट होने के लिए कुछ देर देना है। फिर उसके बाद ये रंगा शोल्डर वाले तार पतला वाला, इसको इस पर डालकर गलाना, जैसे देखिए आपके सामने में गलाते हैं। और अब इसको जो बल्ब को तोड़े हैं उसके ऊपर डाल करके ऐसे सोल्डिंग करना है दोनों तरफ से। देखिए बड़े ध्यान से, देखिए ऐसे गला करके दोनों साइड से अच्छा से सोल्डिंग करना है। अब देखिए सोल्डिंग हो गया, सोल्डिंग हो गया है आपके सामने में। अब देखिए इस पर गिराते हैं सोल्डर को, कैसा रोशनी देता है। तो फिर इसको शोल्डर को बगल में रख देना, फिर इसको एक बार होल्डर में लगा करके दिखाते हैं आपके सामने में आप लोग को कि ये ठीक हुआ कि नहीं हुआ। देखिए अब ये किस तरह से रोशनी दे रहा है। देखिए ये बल्ब अब ठीक हो गया। तो आपको क्या करना, फिर होल्डर को साइड में रखना है। ये डिवाइस ये वाला ढक्कन जो है इसके ऊपर इस तरह से लगा देना है। देखिए ढक्कन लगा दिया है। ढक्कन लगाने के बाद आपको क्या करना है,
टेप लेना। टेप को थोड़ा एक बार इस साइड से बल्ब को के किनारे किनारे में लगा देना। जिस लगाने से आपको क्या होगा कि ढक्कन खुलेगा नहीं। देखिए अब हम इसको लगा दिए, चिपका दिए। फिर एक बार आप लोग को दिखाते हैं। देखिए तो हम उम्मीद करते हैं कि आज का के वीडियो से आप लोग को थोड़ा शिक्षा मिला हो। तो प्लीज़ आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगले वीडियो में हम लेकर के आएंगे बल्ब का किट। अभी तो बताए बल्ब का रिपेयरिंग, बल्ब का और बल्ब के अंदर में जो किट लगा हुआ होता है उसको रिपेयरिंग कैसे करते हैं। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही।